दोस्तों आज हमारे पास है जियो मोबाइल जो मॉडल है F320B। सो इसमें जो प्रॉब्लम है वो है चार्जिंग जैक और माइक की। पहली प्रॉब्लम जो जैक के जैक के जो 5 पॉइंट होते हैं उनके किसी के भी जो प्रिंट है वो है नहीं, 0 प्रिंट है। और जो माइक की प्रॉब्लम है वो है गाइस लोगो प्रॉब्लम, ये जियो लोगो पे कट जाता है, तो इसका माइक चेंज करेंगे। और जो चार्जिंग है उसके जो प्रिंट है उसमें जंपर पाएंगे। तो हमारी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। गाइस अभी जो हमारा जैक है वो लग चुका है। लगने के बाद हम जो जैक की जो पिने हैं उनको सोल्डरिंग करेंगे। गाइस जंपर का काम पूरा हो चुका है। अब हम चेक करते हैं इसको भाई चार्ज हो रहा है या नहीं। गाइस हमारा चार्जिंग बिल्कुल ओके है। गाइस अब हम माइक चेंज कर रहे हैं इसका। ध्यान रहे गाइस जो माइक है वो ओरिजिनल हो या अच्छी क्वालिटी का हो, तभी आपका जो माइक है वर्क करेगा। और माइक की वजह से जो जियो लोगो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी आपकी। गाइस जब भी आप किसी भी फोन का माइक लगा रहे हो तो ध्यान में रखें कि हीट और एयर को कम ही रखो। हीट ज़्यादा रखोगे तो आपका माइक खराब हो जाएगा। गाइस हमने कॉल करके माइक को चेक कर लिया है। और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। रिपेयरिंग के रिलेटिव और भी वीडियोस आती रहेंगी। ओके बाय बाय गाइस।